तो गाइस समाज के न्यू टॉपिक के साथ न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस आज का हमारा टॉपिक है कि किसी वीडियो के अंदर हम कोई फ़ोटो लगाते हैं तो वहाँ पर क्लिक की आवाज़ आती है। जो प्रोफेशनल एडिटिंग करता है उनके अंदर वो आवाज़ आती है, अगर जो नॉर्मल एडिटिंग करता है उनके अंदर नहीं आती। अगर आपको भी प्रोफेशनल एडिटिंग करनी है तो वो क्लिक की आवाज़ किस प्रकार लगाए वो तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे, और उसे कहाँ से डाउनलोड करें और किस प्रकार एडिटिंग की जाती है। तो आज के इस वीडियो में उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो गाइस इसके लिए हमें अपनी मोबाइल स्क्रीन में चलना पड़ेगा। वहाँ पर आपको बता देंगे किस तरह से वहाँ डाउनलोड की जाती हैं और किस प्रकार वहाँ से लगाई जाती हैं। तो हम अपनी मोबाइल स्क्रीन में चलते हैं और वो आपको गाइस हम आज के काइनमास्टर ऐप के अंदर यहाँ पर हम लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर मीडिया में जाते हैं। यहाँ पर आपकी कोई भी फ़ोटो ले लेना है, तो मैं यहाँ पर यूट्यूब का ले लेता हूँ। यहाँ पर YouTube का लेने के बाद हुआ दूसरे वाले ऑप्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है, और यहाँ पर इसे ब्लर भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर पूरे को करना है तो इसी प्रकार आप इसे ब्लर कर सकते हैं। ब्लर करने के बाद यहाँ पर वो फ़ोटो रहेगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये यहाँ पर दूसरे इस पर ऑप्शन कर देना, ये ऊपर आ जाएगा। आवाज़ लगाने के लिए हमें ऑडियो वाले पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं क्लिक 1, क्लिक 2, क्लिक 3, क्लिक 4। इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है एक मिनट में आपको बता देता हूँ। ये ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर लिखना है क्लिक। यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आप सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक लिख देना है, देते हैं। क्लिक लिखने के बाद यहाँ पर इसके पास करना है। फिर यहाँ पर मैंने ये डाउनलोड कर रखे हैं, तो यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल किया, फिर यहाँ पर आपको इसे काट देना है। यहाँ से कट गया, फिर यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाएंगे। ये यहाँ पर इस प्रकार करा, इस प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये इफेक्ट आ जाएगा, इस प्रकार इनके साथ ये आवाज़ आ जाएगी। हमें इसे अगर आपको इसे एडिटिंग भी करना है तो यहाँ पर क्लिक किया, इसको साथ साथ इस प्रकार कर सकते हैं, और यहाँ पर ये आवाज़ इसके साथ जुड़ जाएगी। ये आवाज़ इसके साथ जुड़ जाएगी। अगर आपको पूरे में लगाने, हमें तो थोड़ा सा चाहिए होता है, तो ये थोड़ी सी आवाज़ इसके साथ चाहिए होती है। ब्लर वाला ये थोड़ा सा इतना सा चाहिए होता है, ये भी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। तो इस प्रकार इससे भी काट सकते हैं, इसके साथ इसे भी आप काट देना, यहाँ से काट देना। तो यहाँ पर इसे भी इतना सा रख देते हैं, इसे भी वापस काट देते हैं, इसे भी यहाँ से काट देना है। तो ये इसी प्रकार से यहाँ पर लग जाएगा। इस प्रकार आप यहाँ पर एडिटिंग कर सकते हैं। क्लिक वाला ऑप्शन लगा सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे आते हैं, वहाँ पर आप सर्च कर लेना, आपको मिल जाएंगे। आपको एक बार मैं वापस रिपीट कर दूँ, ऑडियो पर क्लिक करना है, दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर ऊपर वाले दूसरे नंबर पर क्लिक कर देना है, बीच का और मान लो बीच पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पर कुछ भी सर्च कर सकते हैं, जो आपको चाहिए तो आपको मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और उस वीडियो से आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, अच्छे वीडियो के साथ। जब तक ले जय हिंद, जय भारत।